अहमदाबाद एयरपोर्ट पर बड़ा हादसा। एयर इंडिया का बोइंग 787 ट्विन लाइनर क्रैश हो गया। फ्लाइट AI-171 ने लंदन के लिए उड़ान भरी थी। दोपहर 1:38 पर टेक ऑफ हुआ और सिर्फ 2 मिनट बाद 1:40 पर प्लेन एयरपोर्ट बाउंड्री के पास क्रैश हो जाता है। धमाका इतना तेज था कि एयर कस्टम कार्गो ऑफिस के पास पूरा इलाका धुएं से भर गया। फिलहाल रेस्क्यू के लिए फायर ब्रिगेड की कई गाड़ियां मौके पर पहुंच चुकी हैं। इस फ्लाइट में गुजरात के पूर्व मुख्यमंत्री विजय रूपाणी समेत 242 पैसेंजर सवार थे। इनमें कितने कैजुअल्टीज हुई हैं इसका पता नहीं चला है। ऐसी और अपडेट्स के लिए सब्सक्राइब करें।